काली मिर्च थोड़ी मोटी मोटी कूट लो, ज़्यादा बारीक नहीं, मोटी मोटी कूट के। और गाय को घिवना चाहिए, देसी गाय। और गाय का घी में भूंद लो काली मिर्च में, और भूंद के बना कर रख लो। बच्चों ने तो दे दे छोटी आधी चम्मच, बड़ों चाहिए 1 चम्मच। चबा चबा के खाए हुए ने कैसी भी पुरानी तो पुरानी खांसी हो ठीक हो जाए जब ही। और पानी न पियो आधा घंटा बाद, इसमें ध्यान रखो बहनों। और मेरा नुस्खा मेरा करोड़ा और खायोड़ा है, जब बता रही कि मेरे इतनी खांसी हुई भयंकर, 2-2 शीशी दवाई की पी ली, सब कुछ कर लियो और न गई। फिर मैंने ये काली मिर्च वाला नुस्खा बनाया तो मेरी 3 दिन में खांसी चली गई। तो बहनों 3 दिन लेना पड़ेगा, और इतना ध्यान रखना है पानी नहीं पीना आधा घंटा कि खांसी